वेलकम टू बी एस सी लाइव क्लासेस ऑफिशियल यूट्यूब चैनल बी एस सी अकेडमी गुवाहाटी। सो फ्रेंड्स, इन दिस वीडियो आई एम गोइंग टू डिस्कस द सेकेंड पार्ट ऑफ अक्टूबर मंथ। सो लेट स्टार्ट द वीडियो इमीडिएटली। और दोस्तों, मैं इस वीडियो को दोनों लैंग्वेज में एक्सप्लेन करूंगा, दैट इज हिंदी एंड इंग्लिश बोथ। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन, दैट मीन्स टोटो साइनो टिबेटन लैंग्वेज वॉज स्पोकन बाई द ट्राइबल टोटो पीपल इज रिटन इन विच स्क्रिप्ट, दैट इज बाई द इन द बेंगोली। सो इट्स अ वेरी very important news. That means why this was in news also, that recently the Toto Shabda Sangraha, okay, Sangraha, and this dictionary is said to be released to save Toto, a Sino-Tibetan language spoken by the tribal Toto people from extinction. और दोस्तों, यहाँ पे एक बहुत important, that means there is a state in West Bengal, okay, there is a state in West Bengal, that is the Bengali script, okay, that means Bhutan, that means West Bengal में दोस्तों एक bordering space place है, that means called Jaigaon, जहाँ पर ये Bhutan जो country है वो link होते हैं from Indian continent, okay. Now next is question number 2, एक बार आप video को pause करके खुद से try कीजिए answer देने के लिए, that means which major economy announced to hike its defense spending by 70% in 2024, that is absolutely by the Russia. Russia is dominating the major contributions in defense sector. Russia ही एक ऐसा country है जो कि अपने defense infrastructure में सबसे ज़्यादा अपने budget से सबसे ज़्यादा जो amount है वहाँ invest करती है दोस्तों. So the it's a direct answer, that is Russia. Okay, coming back to the question number 3, that is which country has hosted the United Nations Convention against the Transnations Organized Crime Ministerial Conference, that is by the option number C, that means by the Italy, okay, that is by the Italy. And why this was in news, because this was mainly by the was this conference was held at Palermo in Italy, okay, so this place is important. And this was organized by the United Nations Office on Drugs, okay, on Drugs and Crimes Secretariat, okay. So this full form is also important, because nowadays full form are also coming in the examination. Okay, moving to the question number 4, that means which global company has entered the liquefied natural gas market by acquiring the Mid-Oceans Energy, that means option number A, that is Aramco, okay, Aramco Limited. And this was Aramco was also in news recently, friends, that mainly that the Saudi Arabia based top refinery company Aramco has announced its first global investments in liquefied natural gases as a part of broader bid by the energy giants to expand beyond the oil. Okay, so this news is also important. And there was one amount investment is also made, that around $500 million was investment is made in Mid Asia Energy, and which is managed by the USA. So USA जो है वो सबसे major contribution कर रहा है दोस्तों, तो ये इस point को याद रखिए. This data is important and this country name is important. Okay, next is which institutions has organized the conference on millets for military rations and specific nutritional requirement, that is by the DRDO, that means Defense Research and Development Organizations, which is headquartered in Bengaluru, okay. And this was mainly by the conference on millets for military rations and specific nutritional requirement was inaugurated recently, and it was held in Mysuru. Mysuru is a city in Karnataka, okay. And this was managed by the DRDO organizations, that means Defense Food and Research Laboratory. So it is also worth remembering. दोस्तों, नोट्स बनाते हुए चलिए, क्योंकि करंट अफेयर जितने भी पूछे जा रहे हैं आजकल रिसेंटली एग्जाम में, वो काफी डिटेल्स में पूछे जा रहे हैं. तो अगर आपको एक एज लेके आना है अपने राइवल या कॉम्पिटिटर से, तो आपको डे वन से ही करंट अफेयर्स की स्टडी करनी चाहिए, क्योंकि बाद में आपको बिल्कुल भी समय नहीं मिलेगा कि आप इसको पढ़ो. ओके, नेक्स्ट इज विच इंस्टीट्यूशन इज एसोसिएट्स विद द IGMS 2.0 पब्लिक ग्रीवेंसेस पोर्टल, दिस इज बाय द IIT कानपुर. ओके, IIT कानपुर, एंड वाई IIT कानपुर इज इन उत्तर प्रदेश, एंड दिस वाज मेनली फॉर द दिस ग्रीवेंसेस वाज मेड मेनली फॉर द
जितने भी आपके ये जो ग्रेवेंसेस पोर्टल है दोस्तों, ये ऑटोमेटेड एनालिसिस इन ट्री डैशबोर्ड पोर्टल वॉज लॉन्च्ड एंड दिस आईआईटी कानपुर हैज डेवलप्ड द IGMS 2.0 डैशबोर्ड। ओके, ये यहाँ पे हुआ था दोस्तों। और इसके साथ ही साथ ही और एक न्यूज़ मैं बोलना चाहूँगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये, कि जितने भी आपके द मेमोरेंडिंग ऑफ अंडरस्टैंडिंग जितने भी हुए हैं दोस्तों DARPG के थ्रू इंफॉर्मेशन सिस्टम, ये आपका इंटीग्रेटिंग द आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस फीचर्स के ऊपर में हुए हैं दोस्तों, ठीक है। तो इस पॉइंट को भी आप याद रखिए, दिस पॉइंट इज ऑल्सो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। ओके, कमिंग बैक टू द नेक्स्ट क्वेश्चन विद सेम एनर्जी, दैट इज द इंडियन एयरफोर्स इज ऑल सेट टू प्रोक्योर इट्स प्रचंड लाइट कॉम्बैट चॉपर्स विद विच इंस्टीट्यूशंस, दैट इज बाय द हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड विच इज हेडक्वार्टर इन बेंगलुरु। ओके, वेयर इन बेंगलुरु, दैट इज इन कर्नाटका स्टेट। ओके, दिस प्रचंड वर्ड इज वेरी इंपॉर्टेंट, एंड व्हाट डू यू मीन बाय दिस वन, दिस बेसिकली इज मेनली फॉर द डिप्लोमेंट एट बोथ द चाइना एंड पाकिस्तान फंड बाय द इंडियन एयरफोर्स एंड द इंडियन आर्मी, क्योंकि एज यू नो हम लोग काफ़ी ज़्यादा पाकिस्तान POK और चाइना के साथ में हम लोग की झगड़ा होते रहती है दोस्तों, फाइटिंग होती रहती है, इसलिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इनिशिएटिव है बाय द इंडियन एयरफोर्स चीफ्स एंड बाय द एयर चीफ मार्शल, दिस नेम इज इंपॉर्टेंट। ओके, दिस नेम इज ऑल्सो इंपॉर्टेंट, दैट इज एयर चीफ मार्शल VR चौधरी। ओके, एंड ही हैज अनाउंस्ड अबाउट द इंटेंट टू बाई अराउंड 100 मोर लाइट्स कॉम्बैक्ट एयरक्राफ्ट मार्क 1A टू पुश इन दी जेनेशन। ओके, सो दिस इज इंपॉर्टेंट। ओके, नेक्स्ट इज KN शांत कुमार हैज बीन अपॉइंटेड एज द चेयरपर्सन ऑफ विच इंस्टीट्यूशन, सो इट्स अ डायरेक्ट क्वेश्चन, राइट आंसर इज प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया। ओके, ऑप्शन नंबर ए प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया इज द राइट आंसर। ओके, एंड दिस इज बेसिकली फॉर द 1 year tenure, ओनली फॉर द 1 year tenure। इसके बाद दोस्तों वो चेंज होते रहते हैं, और ये पहले ही वॉज ऑल्सो द चेयरमैन ऑफ द ऑडिट ब्यूरो सर्कुलेशंस मेंबर के भी, वो एक एग्जीक्यूटिव कमिटी के थ्रू एक मेंबर भी रह चुके हैं, सो दिस इज ऑल्सो इम्पोर्टेंट। ओके, कमिंग टू द क्वेश्चन नंबर 9, दैट किरण बलियान क्लिंच्ड इंडियाज फर्स्ट मेडल इन 72 years इन विच गेम्स एट द एशियन गेम्स, दिस इज बाय द शॉर्ट पुल। ओके, दैट इंडिया हैज डन अ रिमार्केबल जॉब इन एशियन गेम्स। ओके, so it's a very good achievement by the Kiran, that nowadays India is giving more focused on the sports, that means she's from the Meerut based. Okay, and she has won the woman short pole in 72 years, that means Balian threw to distance of around 17.36, so okay, this data is also important, and she attempted to finish the third behind the Chinese duo of Olympic champions Li Xiu Gong and Jiong Song. Okay, so it's a Chinese name. Okay, next question is that which spacecraft has successfully escaped the spheres of the Indian influence after Mars orbit missions, that is Aditya L1. okay, Aditya L1, that means is India is also doing a remarkable job in space aircraft. Recently the successful landing of Chandrayaan 3 in moon, and one more rover is going to search all the important highlights of the all and the sun and all. Okay, and this Aditya L1 was around traveling towards around 9.2 lakhs distance from the earth. So आप देख सकते हैं दोस्तों, इंडिया एक बहुत ही अच्छे एक एज में है टू द स्टडी द अर्थ ऑल्सो, एंड दिस स्पेस क्राफ्ट विल रिमेन इन अ हेलो ऑर्बिट। ओके, दिस हेलो ऑर्बिट ऑफ अराउंड L1 अबाउट 1.5 मिलियन किलोमीटर फ्रॉम अर्थ टू ऑब्जर्व द सन कोरोना एंड द अदर एस्पेक्ट विदाउट द इंटरप्शन। ओके, सो दिस पॉइंट इज ऑल्सो इम्पॉर्टेंट, सो दिस वॉज द न्यूज, यू कैन मेक करेंट अफेयर्स नोटिंग ऑल्सो। ओके, एंड बहुत ही जल्द मैं एक वीडियो लेके आऊँगा दोस्तों, हाउ टू मेक करेंट अफेयर्स नोटिंग विथ एफेक्टिव स्टडी, क्योंकि मिनिमम आपको 6 months के लिए करंट अफेयर्स पढ़ के जाना है दोस्तों, जो भी एग्जाम में पूछे जाते हैं। सो आपसे रिक्वेस्ट है कि मैक्सिमम चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर भी करें अपने दोस्तों में,
अगर आप कंप्लीट सिलेबस पढ़ना चाहते हैं तो हम लोग की ऑफलाइन क्लासेस भी रन हो रही है, ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों मोड में दोस्तों। इस वीडियो के नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन में जाके क्लासरूम की सारी जानकारी इन्फॉर्मेशन और आप एडमिशन भी एनरोल कर सकते हैं। थैंक यू एवरीवन, हैव अ गुड डे, लुकिंग फॉरवर्ड टू द नेक्स्ट वीडियो। थैंक यू।